बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल चाल है। आज एक नई वीडियो के साथ आपके सामने हाज़िर हैं। मौजूदा मौसम की वजह से, बारिश ना होने की वजह से सब भाई दोस्त एक तो दुआ करें कि बारिश हो। बारिश ना होने की वजह से गर्दो गुबार और आलूदगी की वजह से आजकल लोगों को नज़ला ज़ुकाम, खांसी, गले की खराश बहुत ज़्यादा हो रही है। बाद लोगों को दमे जैसी कैफियत हो रही हैं, सांस बंद हो रहा है, लोग दवाई भी लेके खा रहे हैं लेकिन आराम नहीं आ रहा। पिछले साल इसी मौसम में मुझे ज़ाती तौर पे यही तजर्बा हुआ और मैंने देखा कि अक्सर लोगों को यही तकलीफ़ हो रही। मैं भी जब लाहौर गया तो मुझे भी इस तरह के मसाइल हुए, तो मैंने एक जो है नुस्खा वो तजवीज़ किया और उसको ख़ुद भी इस्तेमाल किया और लोगों को भी इस्तेमाल करवाया। अल्लाह के फ़ज़ल से लोगों को बहुत फ़ायदा हुआ। आप लोग भी इस्तेमाल करें तो इंशाल्लाह आपको भी फ़ायदा होगा। ये दो सादी सी चीज़ें हैं जिसको पानी में डाल के आपने उबाल लेना है और बॉयल करने के बाद कहवा बना के आपने पीना है। अदरक और पुदीना, अदरक बारीक कटी हुई 1 चाय का चम्मच और पुदीना भी बारीक कटा हुआ 1 चाय का चम्मच, इन दोनों को आपने उबाल लेना है 1 गिलास पानी में। जब 1 कप यानी कि आधा गिलास पानी रह जाए तो उसमें शहद डाल के पी लें या इसको फीका पी लें। इसको दिन में 3, 4, 5 दफ़ा, 6 दफ़ा भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मर्ज़ के मुताबिक, जितना आपको शिद्दत ज़्यादा है मर्ज़ की, उसके मुताबिक आप कहवा भी ज़्यादा बार इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह पहले दिन में ही आपको वाज़ेह फ़र्क अफाका महसूस होगा। तो हमारी वीडियो को आगे भी फैलाएँ ताकि दूसरे लोगों को भी फ़ायदा हो और अपने कमेंट्स में हमें अपनी राय दें। अस्सलाम वालेकुम।